गुड मॉर्निंग ऑनरेबल प्रिंसिपल मैम, छोटी मिस, पेरेंट्स एंड माय डियर कलीग्स. फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू थैंक द स्कूल मैनेजिंग कमिटी हु हैज ऑर्गेनाइज्ड वेबिनार ऑन न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020. एजुकेशन इज अ प्रोसीजर of learning where knowledge, skills and habits move from one generation to the other. Moreover, education is essential for the overall development of a human being. Today we had a panel discussion on new education policy 2020, where we will throw light on different stages. I would also request parents to share their views. The new education policy aims to make it easier to set up new quality of higher educational institutes, which will be at par with the global standards. This will promote value-based education. It will help students to develop scientific depth from a young age. Recently, the Union Cabinet has approved the new education policy 2020 with an aim to introduce several changes in the Indian education system from the school to college level. The NEP 2020 aims at making India a global knowledge superpower. The cabinet has also approved the renaming of the Ministry of Human Resource Development to the Ministry of Education. The first education policy came in 1968 and the second in 1986 under Indira Gandhi and Rajiv Gandhi respectively. The NEP of 1986 was revised in 1992 when P.V. Narasimha Rao was Prime Minister. The third is the NEP 2020, released under the Prime Ministership of Sri Narendra Modi. In this policy, the current 10+2 system to be replaced by a new system, that is 5+3+3+4 curricular structure corresponding to ages 3 to 8 years, that is foundational stage, 8 to 11 preparatory stage, 11 to 14 middle stage, and 14 to 18, yes, secondary stage respectively. For the first stage, I would like to invite Mr. Vikas, who will throw light on this stage. Mr. Vikas. Pretty good morning to you, sir. Very pretty good morning to Honorable Principal Ma'am, Chote Miss, Kishore sir, and my other colleagues. Today we are going to discuss a very important revive in the education technology. The earlier education technology used to stress the students right from the childhood. But the revived educational technology, which is now known as National Education Policy, that is NEP, which is just in its stages of further improvisation and taking the consent of the parents and the school. So this is why we are here to discuss this. So respected parents, here we want to make you understand
the exact scheme of national education policy, which comprises of 5 years plus 3 years plus 3 years plus 4 years, categorization of the whole education system, which earlier used to be 10 plus 2. Parents, this new technology is indeed very less stressful because it understands the requirements of the childhood, which does not require huge stressful academics. Rather, it requires the playful environment which really a childhood is in need of. So this national education policy provides the ample opportunities for the children to enjoy their childhood. The most striking feature of this national education policy is that the 5 years initial stages of the childhood is further divided into 3 plus 2 years. Now in this 3 plus 2 years, the child needs to be admitted in a school when he is merely of 3 years. Now parents, in this childish year in which the child is about to start knowing this new unknown world, the school and the teachers will cooperate to provide the child the desired conditions in which the child can enjoy and even learn. The most important feature of this is that there is no exams which is going to take place in the first 3 years of his academics. This is quite an inviting feature, a very prompt feature, a prompt effort by the education system, where in the first 3 years of his studies, he will not have any experience of an exam. He will only play along with his teachers in the school and with particularly no dress code, so that the children does not know what a school is, and further he will develop an interest towards coming to the school instead of rather crying and not wishing to attend a single class. So here in this studies, initial 3 years will be only devoted to his personal development instead of teaching him forcefully with slate and chalk and with burdensome homeworks, which will be further added with the exams. Now the rest 2 years, he will be in standard 1 and standard 2, where there is also no exam. So this is also one of the important striking feature of the national education policy, which enables the students to develop their personal abilities instead of having the experience, preliminary experiences of exams. So with these words, I would like to conclude, and I would be very thankful to Kishore sir, who has given me the opportunity to put my words, to put my views on this important topic. I will also be thankful to all my colleagues and to Honorable Principal Ma'am and Chote Miss. Thank you, sir. Thank you, sir. You have explained very nicely on foundational stage. Now, I would like to invite Mr. Ramakant, who will throw light on preparatory stage. Ramakant, sir. Hello.
Yes, sir. शुभ प्रभात। अभी अभी आप लोगों ने वर्तमान शिक्षा पद्धति के परिवर्तित स्वरूप के क्रम में सैसवा काल की शिक्षा पर बातें की गई है कि वर्तमान सरकार की सैसवा काल की शिक्षा पद्धति की प्रकृति क्या सुनिश्चित की गई है। सामान्य तौर से यह बात पूरी तरह से स्पष्ट होती नजर आ रही है कि सरकार का एकमात्र उद्देश्य शिक्षा के प्रति विद्यार्थियों में, बच्चों में आकर्षण पैदा करना है। प्रायः हमारे बच्चे स्कूल और स्कूल के प्रति डरे रहते हैं। ऐसी अवस्था में सरकार ने प्रथम प्रयास के अंतर्गत स्कूल के प्रति आकर्षण, अध्ययन अध्यापन के प्रति आकर्षण की प्रवृत्ति जागृत करने का प्रयास किया है। मैं आपको प्रथम स्टेज के बाद द्वितीय स्टेज की बात करूंगा, जहां बच्चे को वर्तमान शिक्षा पद्धति, अपनी शिक्षा पद्धति में कौन कौन सा परिवर्तन किया है। तो द्वितीय स्टेज में कक्षा 6 से 8 तक की बातें की जाएगी। यहाँ विद्यार्थियों को अब शिक्षा के प्रति आकर्षित करने के उपरांत अध्ययन अध्यापन के प्रति आकर्षण पैदा करते हुए विषय वस्तु के संदर्भ में कुछ जानकारी दी जाएगी। वर्तमान शिक्षा पद्धति का परिवर्तित स्वरूप में सबसे पहले यहाँ कंप्यूटर का ज्ञान कराया जाएगा। कंप्यूटर का ज्ञान यहीं से प्रारंभ किया जाएगा, क्योंकि वर्तमान समय की आवश्यकता में इंटरनेट की महत्वपूर्ण भूमिका स्थापित हो चुकी है। इसके पश्चात वोकेशनल कोर्स, व्यावसायिक शिक्षा की पहली नींव यहीं डाली जाएगी, क्योंकि इस व्यावसायिक शिक्षा के द्वारा बच्चों के रुचि के अनुकूल उन्हें वोकेशनल कोर्स का चयन करने का अधिकार होगा। अपनी इच्छा के अनुकूल, अपनी प्रवृत्ति के अनुकूल वो वोकेशनल कोर्स में विषयों का चयन करेंगे, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि हम अपने बच्चे को अपनी इच्छा के अनुकूल यदि विषय या स्ट्रीम चुनने को बाध्य करते हैं तो वैसी अवस्था में हमें माकूल सफलता नहीं मिलती है। और इसी संदर्भ को देखते हुए उसकी रुचि के अनुकूल विषय वस्तु का चुनाव करने की स्वतंत्रता दी जाती है। यहाँ से प्रत्येक वर्ग में परीक्षाएं प्रारंभ होगी, परीक्षा के प्रति आकर्षण का जन्म होगा और हम परीक्षा के माध्यम से अपनी कार्य क्षमता को प्रदर्शित करने का अवसर भी प्राप्त होगा, जिसके कारण विद्यार्थियों में परीक्षा परिणाम प्राप्त करने के प्रति एक नवीन ललक पैदा होगी और वे उसे हासिल करने के लिए प्रयासरत रहेंगे। पुनः यहां से अब सैसवा काल की अध्ययन प्रकृति से अलग आगे बढ़ते हुए विद्यार्थियों गणित, साइंस, आर्ट्स आदि विषयों की जानकारी दी जाएगी। यहीं से अध्ययन अध्यापन की ओर हम बढ़ते हैं। वर्तमान शिक्षा पद्धति की इस अवस्था में मैथ अर्थात गणित का ज्ञान कराया जाएगा। इसके साथ ही साथ विज्ञान के प्रति आकर्षण पैदा करने का भी प्रयास किया जाएगा। तत्पश्चात विज्ञान के संदर्भ में भी ज्ञान अध्यापन का किया जाएगा। 8 विषय कला के विषयों का भी यहीं से प्रारंभ होगा। यहाँ एक बात देखने की जरूरत है कि डिफरेंट स्टेट में अलग अलग भाषाएं हैं, जिससे हम क्षेत्रीय भाषा कहते हैं। अपनी क्षेत्रीय भाषा का करने की अधिकार होगा। अब यहाँ सरकार यह दबाव नहीं बनाने आ रही है कि आप यही भाषा, हम हिंदी भी सकते हैं,
महाराज भी रख सकते के रूप में पूरी दुनिया में प्रतिस्थापित हो चुकी है अंग्रेजी, तो यहाँ उस पर रोक नहीं लगाई है। आप अंग्रेजी भी रहे हैं, इंग्लिश भी रख सकते हैं और अपनी क्षेत्रीय भाषा भी रख सकते हैं। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि आप विद्यार्थियों पर दबाव नहीं बना सकते हैं, परंतु आपको यह छूट दी जाती है कि आप अंतर्राष्ट्रीय भाषा जो पूरी तरह से मान्य है अंग्रेजी भी रख सकते हैं, अंग्रेजी पढ़ा सकते हैं। यह बिल्कुल सरकार के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय जगत में देश की प्रतिष्ठा, देश की प्रतिभा स्थापित करने का एक सफलतम प्रयास के नजरिए से भी देखा जा सकता है, क्योंकि बगैर इंग्लिश का सफल जीवन, सफल अध्यापन या उपलब्धियां प्राप्त करना संभव प्रतीत नहीं होता है। अतः ऐसी स्थिति में यहाँ हमें भाषा पर भी ध्यान रखना है। एक बात यह है कि यह सैसवा काल के बाद द्वितीय स्तर के अध्ययन अध्यापन का क्षेत्र है। यहाँ हम अपनी क्षेत्रीय भाषा का भी इस्तेमाल करके विद्यार्थियों में समझ शक्ति को विकसित किया जा सकता है, क्योंकि क्षेत्रीय भाषा का प्रयोग के द्वारा विद्यार्थी को समझने की क्षमता व्यापक हो जाती है। अतः यहाँ समझ विकसित करने और अध्ययन अध्यापन के प्रति आकर्षण ललक पैदा करने का प्रयास किया गया है। क्योंकि अध्ययन अध्यापन एक ऐसी विधा है जिस विधा के अंतर्गत अगर हम अंतःकरणीय प्रवृत्ति से पूरी तरह समर्पित होकर अपने निर्धारित कार्यों का, दायित्वों का संपादन अगर नहीं करते हैं तो फलाफल में निषेधात्मक प्रवृत्ति जागृत होती है और हमें वह समुचित परिणाम नहीं मिल पाता है जो मिलना था या जिस जिसे मिलने के लिए हम प्रयासरत थे। यही कारण है कि इस अवस्था में भी विद्यार्थियों में अध्ययन के प्रति एक नवीन ललक पैदा करने का प्रयास किया गया है और उसी स्वभाव के अनुकूल विषयों को पढ़ने की आजादी की तरफ अग्रसर करता हुआ नई शिक्षा नीति दिखाई दे रहा है। अतः वर्तमान शिक्षा पद्धति के संदर्भ में यह कहा जा सकता है कि यह शिक्षा पद्धति कराल भौतिकता के कठोर धरातल पर मानव में या बच्चों में व्यवहारिक जीवन में बेहतरी स्थापित करने का एक सफलतम प्रयास के रूप में देखा जा सकता है, क्योंकि स्वभाव के अनुकूल ही अध्ययन अध्यापन की प्रवृत्ति अगर जागृत की गई तो हम बेहतर और सर्वोत्तम फलाफल प्राप्त कर सकते हैं। अतः यहाँ पूरी तरह से व्यावसायिक शिक्षा पर भी जोर दिया गया है, क्योंकि प्रायः यह देखा जाता है कि बच्चों के स्वभाव के विपरीत यदि उस पर दबाव बनाकर कोई खास विषय थोपा गया तो वह पूरे मन से अध्ययन अध्यापन में सहयोग नहीं कर पाता है। अगर स्वभाव के अनुकूल उसे विषय वस्तु चयन करने का अधिकार दिया गया तो वह पूरे लगन के साथ, समर्पण के साथ कार्य करता है और तत्पश्चात बेहतर परिणाम की प्राप्ति करता है। इसी संदर्भ में वर्तमान शिक्षा पद्धति प्रारंभिक काल से ही वोकेशनल एजुकेशन का प्रावधान निर्धारित किया है, जो स्वतः बच्चा चुन सकता है। अगर उसे खेल में जाना है तो वहां जाए, अगर वह कुछ और व्यवसायिक अध्ययन करना चाहता है तो वह भी अध्ययन कर सकता है, ताकि प्रारंभिक जीवन के यथार्थवादी परिणाम वह आगे जाकर पा सके। इसके साथ ही साथ गणित
के अध्यापन की बात की गई है। गणित की महत्ता तो इतनी व्यापक है कि प्लेटो ने भी अपने एकेडमी में, एकेडमी के द्वार पर एक बात लिखा है जो आज भी है कि गणित के बिना, गणित के ज्ञान के बिना प्रवेश निषेध है। अतः गणित की महत्ता को जीवन में महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही साथ विज्ञान, विज्ञान का ज्ञान यहां से प्रारंभ होता है, और क्योंकि विज्ञान निर्माण का, अन्वेषण का, नए आयाम स्थापित करने का एक बेहतर माध्यम है, और इसके साथ साथ कला के विषयों को भी यहाँ प्रारंभिक रूप से आकर्षण पैदा करने का प्रयास किया गया है। धन्यवाद, धन्यवाद सर, धन्यवाद सर, आपने विस्तार पूर्वक द्वितीय स्टेज पर प्रकाश डाला। नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट मिस्टर नवीन हु विल थ्रो लाइट ऑन मिडिल स्टेज। मिस्टर नवीन। थैंक यू किशोर सर। गुड मॉर्निंग प्रिंसिपल मैम, गुड मॉर्निंग पेरेंट्स, गुड मॉर्निंग कलीग्स। थैंक यू सो मच फॉर गिविंग दिस अपॉर्चुनिटी। हम अभी नई शिक्षा नीति पर चर्चा कर रहे थे और इस संदर्भ में बहुत सी महत्वपूर्ण बातें उजागर हुई कि कैसे नई शिक्षा प्रणाली एक क्रांतिकारी परिवर्तन है, कैसे इसने पूर्णतः शिक्षा जगत को एक नए राह पर अग्रसर किया है। हम बात जब कर रहे थे प्लस टू प्रणाली की, 10+2 प्रणाली की, तो हमें यह समझना हुआ कि कुछ खामियां थी प्लस टू प्रणाली में, इसीलिए सरकार ने इसको परिवर्तित कर 5+3+3+4 सिस्टम में परिवर्तित कर दिया। अब इस सिस्टम के तहत सरकार पहले 1 से लेकर 12 साल तक जहां पहले निगरानी रखती थी, अब सरकार पूरे 15 साल तक निगरानी रखेगी। लेकिन यहां निगरानी का मतलब ये हुआ कि सरकार अब कक्षा एक से नहीं, बल्कि जब बच्चा जैसे 3 साल में पहुंचता है वहीं से सरकार का कार्य प्रारंभ हो जाएगा, और जब बच्चा प्लस टू तक पहुंचेगा तब तक सरकार उस पर निगरानी रखेगी। इस सिस्टम के तहत 4 स्टेजेस में पढ़ाई की व्यवस्था की जाएगी और 4 स्टेजेस में पढ़ाई की व्यवस्था सुनिश्चित की जाएगी। जैसे पहला स्टेज फाउंडेशन स्टेज, जिसमें बच्चे जब 3 साल के होंगे और जब बच्चे अंत 2 क्लास तक पहुंचेंगे। दूसरा स्टेज प्रिपरेटरी स्टेज, जहां बच्चे 3 से लेकर 5 क्लास तक पहुंचेंगे, 5वीं क्लास तक। तीसरा स्टेज जो है मिडिल स्टेज, जहां बच्चे 6 से लेकर 8 क्लास में होंगे और 6 से लेकर 8 क्लास तक पहुंचेंगे, 8वीं क्लास तक। और लास्ट स्टेज जो है वो सेकेंडरी स्टेज है, जिसमें 9 क्लास से लेकर 12वीं क्लास तक बच्चे पढ़ाई करेंगे। तो इस स्टेज के तहत ऐसा अभी विकास सर ने भी बताया और रामकांत सर ने भी बताया कि फाउंडेशन स्टेज और प्रिपरेटरी स्टेज काफी महत्वपूर्ण है बच्चों के संपूर्ण विकास की। हमें समझना होगा कि शिक्षा एक शक्ति है, शिक्षा एक शक्ति है, इसलिए कहा भी जाता है एजुकेशन इज पावर। और इसमें ये शक्ति पूर्णता मानव जीवन को परिवर्तित करने की शक्ति रखती है। इसलिए सबसे जो महत्वपूर्ण भूमिका शिक्षा निभा रही है उसको हमें समझना होगा और इसके बदलते स्वरूप को समझना होगा। तो जब हम बात कर रहे थे इसके अलग अलग स्टेजेस की, तो सबसे महत्वपूर्ण जो स्टेज है वो मिडिल स्टेज है। इन सब के स्टेज के अलावा सेकेंडरी स्टेज भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो मैं कुछ बिंदुओं की तरफ आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा मिडिल स्टेज में। सबसे पहली बात है स्टेज में जो महत्वपूर्ण बात लिखी गई है कि इस स्टेज में पूर्णता, ये स्टेज एप्लीकेशन ओरिएंटेड स्टेज होगा। कहने का मतलब कि जब पहले हम पढ़ाई करते थे थ्योरेटिकल पढ़ाई और चीजों को हम रटते थे, वो इस स्टेज में समाप्त हो जाएगा। यहाँ जब बच्चे 6 से 8वीं क्लास में जब जाएंगे, इसके बीच में बच्चों को ये सिखाया जाएगा कि कैसे अपनी क्रिटिकल एबिलिटी को बढ़ाना है, कैसे अपनी क्रिटिकल क्षमता को या क्रिटिकल थिंकिंग पावर को बढ़ाना है। जैसे छोटा सा एक उदाहरण है, अगर बच्चे को ये समझाया जाए कि गांधी जी मॉडरेट थे या एक्सट्रीमिस्ट थे, या नरम दल के थे या गर्म दल के थे, तो बच्चे को ये समझाना होगा कि अगर गर्म दल के गांधी जी होते तो क्या परिवर्तन होता है आजादी के वक्त, या अगर सविनय अवज्ञा आंदोलन में गांधी जी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस अगर अटेंड नहीं करते तो उसका क्या प्रतिफल पड़ता हमारे आजादी पर।
इस ढंग के क्रिटिकल थिंकिंग पावर को बढ़ाया जाएगा। जैसे चाइना और जापान में भी ये सिस्टम काफी व्यापक रूप से प्रचलन में है, जहां यह देखा जाता है कि वहां पर बच्चों को एप्लीकेशन ओरिएंटेड शिक्षा दी जाती है। हमारे यहाँ थ्योरेटिकल पार्ट पर ज्यादा अभी तक फोकस किया जाता था, अब ये कहा गया है कि अब इस शिक्षा नई शिक्षा नीति के तहत अब पूर्णतः जो शिक्षा होगी वो पूर्णतः एप्लीकेशन ओरिएंटेड होगी, जिसमें क्रिटिकल थिंकिंग पर ज्यादा बल दिया जाएगा। साथ ही साथ इसमें रियल टाइम प्रोजेक्ट भी बच्चों से करवाया जाएगा। जैसे बच्चे जब इस स्तर पर जाएंगे, जब बच्चे 6 से 8वीं क्लास में रहेंगे, उसी वक्त बच्चों को समझाया जाएगा कि बच्चों आपको एक प्रोजेक्ट करनी है और वो प्रोजेक्ट डायरेक्टली कंपनी से जुड़ा होगा। जैसे इंटेल और माइक्रोसॉफ्ट कंपनीज आगे आ रही हैं और वो नए नए प्रोजेक्ट बना रही हैं इसी शिक्षा नीति के तहत, और बच्चों को ये मौका मिलेगा कि वो इस प्रोजेक्ट से जुड़े। अभी तक बच्चे सिर्फ थ्योरेटिकल ज्ञान प्राप्त करते थे कंप्यूटर जैसे सब्जेक्ट में, जहां पर बच्चों को सिर्फ कोडिंग सिखाया जाता था। अब उस कोडिंग को रियल एप्लीकेशन पार्ट में उन्हें कन्वर्ट करना होगा, या फिर ऐसे समझे कि उन्हें प्रोजेक्ट करना होगा, रियल टाइम प्रोजेक्ट करना होगा कंपनी के द्वारा दिए हुए, ताकि बच्चे जो है वो अनुभव ग्रहण कर सके इसके माध्यम से। साथ ही साथ जो सबसे महत्वपूर्ण बात है इस तीसरे स्टेज की, जिसे मिडिल स्टेज कहते हैं, यहाँ पर वोकेशनल कोर्स की व्यवस्था करवाई जाए कि जहाँ बच्चा कुछ नया सीखेगा, जो बच्चे की इच्छा है। जैसे बच्चा कुकिंग में सीख सकता है, कुकिंग सीख सकता है, या फिशरी सीख सकता है, या कोई भी अन्य कला सीख सकता है, जिससे बच्चा बिल्कुल उस वक्त, क्योंकि बच्चे के ऊपर कोई दबाव नहीं होता, कोई बोझ नहीं होता, बच्चा अपनी इच्छा से सीखेगा। इन सब के अलावा एक जो अत्यंत अग्रिम जो महत्वपूर्ण बात यह है कि यहाँ पर सरकार ने व्यवस्था की है कि जो अलग अलग बोर्ड्स की पढ़ाई होती थी, जैसे यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड या दूसरे बोर्ड, ये सब में अलग अलग सिलेबस था, अलग अलग सब किताबें चलती थी। अब सरकार एक यूनिफॉर्मिटी, एक रूपता लाने के लिए पहल की है इस नीति के तहत, जिसमें सभी बोर्ड को एक समान लाया जाएगा, एक ही तरह का पुस्तक को चलाया जाएगा, जिससे बच्चों के मन में ये भावना नहीं आएगी कि मैं अगर यूपी बोर्ड से हूँ या मैं बिहार बोर्ड से हूँ तो मैं दूसरे बच्चों से ज्यादा श्रेष्ठ हूँ, दूसरे बच्चे से ज्यादा मैं निम्न स्तर पर हूँ। इससे एक रूपता भी आएगा और बच्चों में जो इन्फेरियोरिटी कॉम्प्लेक्स है वो दूर होगा, क्योंकि हो सकता है कुछ बच्चे दिल्ली से जाके पढ़े हो, कुछ बाहर से जाके पढ़े हो, तो उनके मन में हो कि मैं दूसरे बच्चों से ज्यादा सुपीरियर हूँ। ये सब बातें सरकार खत्म करने के लिए, एकरूपता लाने के लिए प्रयासरत है इस नीति के तहत। इसके अलावा दो बातें और हैं इस स्टेज में। ओवरऑल डेवलपमेंट की हम बात कर रहे हैं, ओवरऑल डेवलपमेंट का मतलब ये हुआ कि बच्चों को सिर्फ उनके विकास को या उनके विकास को हम सिर्फ नंबर के आधार पर जज नहीं करेंगे, नंबर के आधार पर हम तय नहीं करेंगे, बल्कि उनके ओवरऑल डेवलपमेंट को देखेंगे। इसलिए 360 प्रणाली की व्यवस्था की गई है इस स्टेज में, 360 अप्रोच को लिया गया, जिसके तहत आपके रिपोर्ट कार्ड, जो हमारा रिपोर्ट कार्ड बनता है अभी तक सिर्फ नंबर के आधार पर बनता था कि जिस बच्चे ने जितना परफॉर्म किया हर एक सब्जेक्ट में उसके आधार पर नंबर मिलेगा, लेकिन अब इस शिक्षा इस स्टेज में और इससे आगे वाले स्टेज में भी जो रिपोर्ट कार्ड बनेगा उसमें बाकी दूसरे एक्टिविटीज के मार्क्स भी शामिल होंगे। जैसे स्पोर्ट्स में अगर बच्चा बहुत अच्छा है, चाहे वो क्रिकेट हो, चाहे वो टेबल टेनिस हो, तो उसके मार्क्स, या डांसिंग डांस में बच्चा बहुत अच्छा हो तो वो मार्क्स उसके जुड़ेंगे उसके रिपोर्ट कार्ड में। तो बच्चे का जो विकास होगा वो सिर्फ एकेडमिक नहीं होगा, बल्कि नॉन एकेडमिक या एक्स्ट्रा करिकुलर मार्क्स भी जुड़ेंगे उसके साथ। अभी तक हम सिर्फ ग्रेड देते थे या ग्रेडिंग सिस्टम प्रचलन में थी, तो इस सिस्टम के कारण, इस सिस्टम के तहत ओवरऑल पर्सनैलिटी पर, ओवरऑल डेवलपमेंट पर काफी बल दिया गया है। साथ ही साथ जैसे मैंने बताया कि स्कूल में एप्लीकेशन ओरिएंटेड पढ़ाई होगी और स्किल डेवलपमेंट पर काफी बल दिया जाएगा, जिससे बच्चे आगे चलकर क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप करें और रटने की जो प्रवृत्ति है उससे बचे और उसका समापन हो जाए। इसी शब्दों के साथ मैं विराम देता हूं और मैं किशोर सर, धन्यवाद मुझे मौका देने के लिए। थैंक यू सर, यू हैव गिवन अ डिटेल्ड रिपोर्ट ऑन मिडिल स्टेज। नाउ the next part, that is secondary stage. For that, I would like to invite Mr. Amya. Good morning, everyone present in this very Zoom meeting. Especially, I would like to thank Honorable Principal Ma'am, Chote Miss, and all my dear colleagues who have already told all the members of this Zoom meeting to know about the basics 5-year plan
plus 3 year and then plus 3 year. Now it is my turn to speak about the plus 4 years, means 9 to 12 and the higher education. First of all, I would like to discuss about the vision, dream, ये जो सपना है जो भारत सरकार का इस देश की शिक्षा नीति में आमूल परिवर्तन करने का, वह स्वाभाविक रूप से जो महात्मा गांधी जो हमारे राष्ट्रपिता थे, जो भारत को आत्मनिर्भर और एक कंपिटिटिव इंडिया बनाने का जो सोच रहे थे, उसी के क्रम में एक नया और एक विशिष्ट कदम है. इट इज अ वेरी स्पेशल. एक्सक्यूज मी सर, सॉरी टू इंटरप्ट यू. ये 40 मिनट का जूम है, अगर 40 मिनट खत्म हो जाती है तो फिर से हम लोग ज्वाइन करेंगे. धन्यवाद सर, कंटिन्यू. थैंक यू सर. थैंक यू. So here, मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि चार वो सपना है क्या, चार सपना जो जिसके तहत ये आमूल चूल परिवर्तन किया जा रहा है, वह है स्टार्टअप भारत, स्टार्टअप इंडिया. दूसरा है मेक इन इंडिया. तीसरा है आत्मनिर्भर इंडिया, सेल्फ रिलायंट इंडिया. चौथा है डिजिटल इंडिया. तो ये जो चार बातें हैं, स्टार्टअप इंडिया, डिजिटल इंडिया, सेल्फ रिलायंट इंडिया, आत्मनिर्भर भारत और मेक इन इंडिया, ये जो चार बातें हैं ये शिक्षा से जोड़ी जा सकती है. और शिक्षा ही वह एक साधन है जिसके माध्यम से हम बच्चों में एक उत्साह, स्वरोजगार, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, सेल्फ डिपेंडेंस एंड कंप्यूटराइजेशन विथ डिजिटलाइजेशन वी कैन जस्ट एनकर एंड डेवलप अमॉन्ग द चिल्ड्रन. जैसे पहले ये बात होती थी कि बच्चे पढ़ लिए, अब 9 में बच्चे आ जाएंगे. When the children come to class 9, they had not to choose any stream. ये बात class 11 और 12 में था कि बच्चे हमारे साइंस ले रहे हैं, ये फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ ले रहे हैं, बायोलॉजी ले रहे हैं और वो आर्ट सब्जेक्ट ले रहे हैं, फिलोसफी ले रहे हैं, लॉजिक ले रहे हैं, साइकोलॉजी ले रहे हैं, सोशल साइंस, सोशियोलॉजी ले रहे हैं, हिंदी ले रहे हैं, इंग्लिश ले रहे हैं और वो सारे विषय पढ़ रहे हैं. अब अलग अलग स्ट्रीम था, कॉमर्स का एक अलग स्ट्रीम था. यहाँ पर हम सरकार ने ये व्यवस्था की है कि 9 से जो भी सब्जेक्ट पढ़ने हैं बच्चों, वो जो एक कॉमन सब्जेक्ट है, हिंदी है, इंग्लिश है, आप मैथ पढ़ना चाहते हैं, बायोलॉजी पढ़ना चाहते हैं, म्यूजिक पढ़ना चाहते हैं, स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट है, कुकिंग में इंटरेस्ट है, कार्पेंट्री में है, इलेक्ट्रिसिटी में है, प्लम्बिंग में है या किसी भी स्ट्रीम में जिस बच्चे का जो चाहत है, जो चाहत है, उस चाहत को हम कैसे एक बढ़ते हुए सपने के रूप में देखें, हमारा बच्चा किस ओर उसका झुकाव है, इंक्लिनेशन है, दैट मस्ट बी डेवलप्ड. इससे क्या फायदा होगा भाई? फायदा ये होगा कि बच्चों को जो रीजनल लैंग्वेज है, जो हमने प्राइमरी स्टेज से शुरू किया है, रीजनल लैंग्वेज, जैसे हमारे सहकर्मी लोगों ने बताया, कलीग्स ने बताया कि वह क्षेत्रीय भाषा, जैसे कि आप बिहार में हैं हिंदी बोलते हैं, भोजपुरी बोलते हैं, महाराष्ट्र में हैं
तो आप मराठी बोलते हैं। एजुकेशनल हब के रूप में डेवलप करने की बात सोची जा रही है, तो यहाँ पर जितने भी ये जो भी भारतीय भाषा के अलावा एक विदेशी भाषा, आप कम से कम एक विदेशी भाषा, आप जितने भी भाषाएं सीख सकते हैं उसके लिए आपकी पूरी स्वतंत्रता होगी। तो इससे होगा क्या फायदा कि अगर हम किसी धरती पे जाते हैं, स्वीडन जाते हैं स्वीडिश बोलना है, स्पेन जाते हैं स्पेनिश बोलना है, और अगर हम मॉस्को जाते हैं रशिया बोलना है, तो हमें इस बात का इल्म है, ज्ञान है। अब मैं बताता हूं कि ये जब ये पास करेंगे फोर, तो 12th तक पास करने के बाद फिर हमारे लिए एक हायर एजुकेशन आता है जो एक सिंगल इंस्टीट्यूशन के रूप में जाना जाता था, जैसे IIT। तो मैं थोड़ा सा पहले ग्रेजुएशन की बात कर देता हूं। तो इसमें क्या होता है कि ये जो 4 साल है, अब ये 4 साल किस तरह से है, इसका नाम हम शॉर्टकट में अगर जाने तो एंट्री एंड एग्जिट। हम एंट्री लें या एग्जिट करें, ये कैसे और एंट्री है भाई, कैसे प्रवेश होगा और कैसे हमारा हम छोड़ देंगे भाई, कैसे होगा। अब ये बड़ी खास बात है, अगर मान लीजिए कि हमने ग्रेजुएशन में हम 1 साल पढ़े, अब ग्रेजुएशन में हम 1 साल पढ़ने के बाद हमारी पारिवारिक स्थिति कुछ खराब हो गई, या हम बीमार पड़ गए, या किसी अन्य बाधाओं के कारण शिक्षा को जारी नहीं किया जा सका, तो ऐसे स्थिति में हमें एक सर्टिफिकेट मिलेगा, वह फर्स्ट ईयर का सर्टिफिकेट मिलेगा। सेकेंड ईयर हमने कंप्लीट कर लिया है, तो सेकेंड ईयर कंप्लीट करने के बाद हमें डिप्लोमा की डिग्री मिलेगी। अगर हमने 3 इयर्स बैचलर कंप्लीट कर लिया 4 ईयर में, तो हमें डिग्री मिलेगी, बैचलर्स डिग्री मिलेगी। मतलब अभी जो हम चल रहे थे 10+2+3, तो यहां पर जो +3 था ये BA, BSc, BCom, इसको समाप्त नहीं किया गया है, ये पुरानी व्यवस्था के अंतर्गत इन द सेम वे दिस सिस्टम विल रिमेन कंटिन्यूड। अब यहां पे अब थोड़ी सी बात है 4th ईयर की बात, हम रिसर्च करना चाहते, अब रिसर्च करना है हमें, कुछ अधिक विशिष्ट ज्ञान प्राप्त करना है हमें। अगर मान लीजिए इंग्लिश हम पढ़ रहे हैं, बायोलॉजी पढ़ रहे हैं, साइंस पढ़ रहे हैं, केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, हमको उसमें विशिष्ट ज्ञान प्राप्त करना है, हम देश के लिए हम एक कुछ रिसर्च करना चाहते हैं, शोध करना चाहते हैं, तो उस शोध कार्य को हम आगे बढ़ा सकते हैं। तो हम जब चाहें तो हम 1 साल के बाद फिर हम 2रा साल ज्वाइन कर सकते हैं, हम 3रा साल कर सकते हैं, लगातार भी कर सकते। मतलब कि आप अपने आर्थिक स्थिति को अच्छा बनाते हुए, स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए, आप अपने शिक्षा के कार्यक्रम को, शैक्षणिक कार्यक्रम को आगे बढ़ाते रह सकते हैं। अर्थात कि हमारी जो व्यवस्था है, जैसे कि IIT के बारे में बता रहा था, इंजीनियरिंग कॉलेजेस के बारे में बता रहा था, तो ये जो इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं जहां पर सिर्फ इंजीनियरिंग की पढ़ाई हो रही थी, मेडिकल कॉलेजेस हैं वहां मेडिकल की पढ़ाई हो रही थी, तो आपको यह जानकारी होना चाहिए कि IIT दिल्ली जो है वहां पर ह्यूमैनिटीज की भी पढ़ाई हो रही, खड़गपुर जो IIT है वहां पर मेडिकल साइंसेस की भी पढ़ाई हो रही। अब मतलब है कि अगर हम इंजीनियर बनना चाहते हैं, हमें डैम बनाने का कला आ गया, तो हमें यह भी पता होना चाहिए कि यह इन्वायरमेंट को,
पर्यावरण को हम कितना सुरक्षित रखते हुए इस डैम को बना दें। तीसरी बात है कि अगर हम विज्ञान पढ़ना चाहते हैं, हमारे इंग्लिश साहित्य का भी ज्ञान हमारे पास होना चाहिए, मैं कर सकता हूँ। मैं मेडिकल कॉलेज में एडमिशन ले लिया हूँ तो मुझे हिंदी का भी ज्ञान होना चाहिए, थोड़ा सा फिलोसफी का भी ज्ञान होना चाहिए, थोड़ा सा मानव शास्त्र के बारे में एंथ्रोपोलॉजी का ज्ञान होना चाहिए, तो भी ऐसा होगा। या हमारे यहाँ सिर्फ नहीं है बल्कि ये पूरी दुनिया में इस तरह से शिक्षा का प्रचार प्रसार हो रहा है। तीसरी बात, अब हमारे यहाँ लोगों को भय है कि भाई ये जो विदेशी जो यूनिवर्सिटीज आएंगी, इससे हमारे यहाँ जो शिक्षाविद लोग हैं, जो प्रोफेसर हैं, जो बेस्ट क्रीमी लेयर्स के प्रोफेसर हैं, टीचर्स हैं, उनको तो हायर कर लेगा ही, वो ज्यादा पैसा दे देगा। हमारे इंडियन इंस्टीट्यूट तो हैं, यूनिवर्सिटीज हैं, ये हमारे लिए तो भाई बैकवर्डनेस हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं, हमें फीस ज्यादा लगेगा, ऐसा नहीं। मतलब कि फीस जो है वह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डिसाइड करेगी कि कितना फीस आप मैक्सिमम रख सकते हैं, जो टीचर्स हैं उसको अपग्रेड कर सकते हैं। मतलब कि हमारे जो टीचर्स हैं वह भी अपने आप को अपग्रेड करें, यूनिवर्सिटीज अपग्रेड करें, कम्पिटिटिव हों, ताकि हम एट द ग्लोबल लेवल, दुनिया के वैश्विक स्तर पर हम अपने आप को कितना खड़ा उतरते देख सकते हैं, इस बात की गारंटी हमारे पास है। टू मेक इन इंडिया और सेल्फ रिलायंस इंडिया, इसी में एक कदम है कि वोकेशनल एजुकेशन। अब एक बात और है, एक्रेडिटेशन। एक्रेडिटेशन कहने का मतलब है कि जैसे हमारे पास 4 साल है भाई, 3 साल है, तो अब इसमें हमारे पास जो पॉइंट्स हैं, जो क्रेडिट्स हमने जो अर्न किया हुआ है, वह डिजिटलाइज्ड है, वह हमारे क्रेडिट हमारे डिजिटल अकाउंट में जमा है। उस डिजिटल अकाउंट को कोई चुरा नहीं रहा है। यह आपके लिए, हर बच्चे के लिए यह एक क्रेडिट होगा जिसके आधार पर वह ज्वाइन करेगा। अब तीसरी बात आती है कि भाई हमको गवर्नमेंट जॉब है या कोई प्राइवेट जॉब में हमारे लिए ग्रेजुएशन का है लेवल, तो हम कैसे ज्वाइन करें। तो उसके लिए भी है कि आप ज्वाइन कर सकते हैं, आपको अवसर भी मिलेगा कि आप अपने पढ़ाई को भी अच्छी तरह से आगे बढ़ा सकते हैं, आप जॉब भी कर सकते हैं, इसके लिए कोई परेशानी नहीं है। आप अर्थोपार्जन भी कर सकते हैं, मीन्स लिवलीहुड के लिए भी आप डिपेंडेंट नहीं रहेंगे। छोटी छोटी बातों को अगर ये हर बच्चा जान जाए कि हम ये करके हम अपने जीवन को हम आर्थिक रूप से समुन्नत कर सकते हैं, वी कैन इंडिविजुअली जस्ट डेवलप आवर सेल्फ इन द फील्ड ऑफ इकोनॉमी, देयर इज कंप्लीट फ्रीडम ऑफ इट। तो हमें लगता है कि ये जो आप एक साथ में जो साइंस के विषय हैं, आर्ट्स के विषय हैं, और जो हमारे लिए जरूरी है भारत के स्वनिर्माण, और जो एक सपना है कि यह एक सबसे डेवलप्ड नेशन हो, विजन 2020 कलाम ने दिया था, और भी जो कांग्रेस की भी ये पहले की नीति थी जिसके आगे बढ़ना है कि हम लोग इसको एक नया प्लेटफॉर्म देकर एक ग्लोबल कंडीशन में अपने आप को कितना फिट रख सकते हैं, ये बात भी है। अभी कुछ दिन पहले एक मॉरिशस में आईआईटी खोलने की बात आई, तो मॉरिशस में आईआईटी खोलने की बात आई तो वहां पर थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ। क्या प्रॉब्लम हुआ? क्योंकि उस तरह का कानून नहीं बना हुआ है। अब जो एमआईटी है या हमारे यहाँ जो अमेरिका में है, चाइना में है, या फिर लंदन में, ब्रिटेन में है, वो भी अपनी यूनिवर्सिटी यहाँ खोल सकते हैं
और फिर हम भी अपने यूनिवर्सिटीज को हम विदेशों में खोल सकते हैं, मतलब एक हमारे लिए भी एक अवसर है और दुनिया के लोगों के लिए भी एक अवसर है, जिससे कि हम अपने आप को कितना कम्पिटिटिव बना सकते हैं और कितना हायर ग्रोथ इंडिया के लिए कर सकते हैं। यह एक दैट इज द फाइनेस्ट एंड द बेस्ट मोमेंट फॉर ऑल ऑफ अस टू एक्सेप्ट दिस चैलेंज एज ए बिग वन, सो दैट वी कैन डेवलप इंडिया एज ए डिजिटल इंडिया, मेक इन इंडिया, एंड वी शैल बी सप्लाइंग द थिंग्स टू द होल वर्ल्ड एंड एज वेल एज वी कैन। अब ऑनलाइन क्लासेस की बात में करें, ये COVID-19 में ये बहुत अच्छा अवसर दिया। व्हाट काइंड ऑफ अपॉर्चुनिटी इट हैज गिवन टू अस। जो बच्चे अब जिनको ज्ञान नहीं था, जो टीचर्स थे ऑनलाइन क्लासेस नहीं कर पा रहे थे, घर में बैठे हुए हैं, हम कहीं भी हैं, wherever I am, I can get connected, और हम एजुकेशन को कंटिन्यू रख सकते हैं। जैसे हमने एडमिशन ले लिया पटना में, हमारे ही स्कूल के कुछ बच्चे हैं जो आउट ऑफ बिहार हैं, फिर भी वो अपने एजुकेशन को कंटिन्यू कर रहे हैं, इसलिए कि यह ऑनलाइन क्लासेस चल रहा है, कोचिंग इंस्टीट्यूट्स भी ये कर रहे हैं। अब इससे तो बहुत सा अवसर मिला ना, कहीं है लेकिन हम अपने सब्जेक्ट्स को कंटिन्यू कर रहे हैं, आगे बढ़ा रहे हैं, और हम पढ़ाई भी जारी रख रहे हैं, अपने काम को भी कर रहे हैं और संस्थागत काम को भी कर रहे हैं। That is the best moment, and we should accept this policy so gladly that we can make India self-dependent. We can develop Make in India, Startup India, and Digital India. And it is multiple disciplinary states. कहते हैं। अब हमारे पास मल्टी डिसिप्लिनरी स्ट्रीम्स होंगे, वही कहने का मतलब है, जैसे आप मेडिकल साइंसेस पढ़ रहे हैं तो आप इंजीनियरिंग के भी कुछ पार्ट्स को जान सकते हैं, आप ह्यूमैनिटीज के बारे में जान सकते हैं। साथ ही साथ यह भी हमारे लिए एक आवश्यक कदम हो गया है कि हम किस तरह से इन चीजों को डेवलप करके हम आगे बढ़े। सो आई होप कि यह बात जितने भी एग्रीकल्चर हैं, वेटरनरी हैं या होटल मैनेजमेंट है, ये सब को शिक्षा डिपार्टमेंट के, मतलब एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंतर्गत आएगा। अभी जैसे ह्यूमन डेवलपमेंट रिसोर्सेज मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया था, अब इसका नाम बदल के सिर्फ एजुकेशन डिपार्टमेंट ऑफ इंडिया कर दिया जाएगा। सारे यूनिवर्सिटीज को हम एक जगह से दूसरे जगह हम माइग्रेट भी कर सकते हैं या फिर हम उसमें जा सकते हैं, और हमारे लिए एक ग्लोबल अवसर है, अपॉर्चुनिटी है, जिसको हम इंडिया में रहते हुए हम अमेरिका के यूनिवर्सिटी के में पढ़ सकते हैं, या फिर जो अमेरिका के लोग हैं वह हमारे देश में आकर भी पढ़ सकते हैं, हमारे यूनिवर्सिटीज में पढ़ सकते हैं। यह एक बहुत बड़ा आर्थिक रूप से समुन्नत होने का, शैक्षणिक रूप से डेवलप करने का एक बहुत बड़ा साधन है। लाइब्रेरीज भी होगा, डिजिटल लाइब्रेरीज होंगे, जिसमें कि आपको किताबें रखने की जरूरत नहीं है, आप उसके मेंबर बन जाइए, आपके पास किताबें आ जाएंगी, आप पढ़ लेंगे, उतनी किताबों को खरीदने की जरूरत नहीं है। थैंक यू ऑल ऑफ यू फॉर लिसनिंग टू मी, एंड जस्ट आई होप दैट you must have paid attention to my words. For all these things I thank you that you have heard me so patiently, so nicely, without any interruption. Thanks all of you, and thanks to my honorable principal ma'am Chotimis and all my dear colleagues and the parents. Thank you. धन्यवाद सर, आपने विस्तार पूर्वक अंतिम स्टेज पर प्रकाश डाला। आई होप पेरेंट्स हैव गेन अ लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन ऑन न्यू एजुकेशन पॉलिसी। नाउ
आई वुड लाइक टू इनवाइट ऑनरेबल प्रिंसिपल मैम टू एक्सप्रेस हर व्यूज विथ अस. मैम, गुड मॉर्निंग टीचर्स एंड गार्जियंस. थैंक यू वेरी मच टीचर्स. द वे यू हैव एक्सप्लेन द न्यू एजुकेशन पॉलिसी, इट वॉज वेरी इजी टू अंडरस्टैंड. आई एम 100% श्योर दैट माई पेरेंट्स अंडरस्टूड द न्यू एजुकेशन पॉलिसी. थैंक यू वेरी मच. एंड अगेन आई वुड लाइक टू से टू माई गार्जियंस, अभिभावकगण, मैं आप सबों को हृदय से अभिनंदन करती हूँ. और आपसे निवेदन है कि जिस विषय पे आज हमारे शिक्षकगण आपको डिटेल से समझा रहे थे, उसे आप ध्यान में रखें और अपने बच्चों को इस विषय पर अच्छे से गाइड करें. मेरी शुभकामना है कि हमारे बच्चों का भविष्य उज्जवल हो. इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपने शिक्षकों और अभिभावकों को धन्यवाद करती हूँ कि उन्होंने अपना बहुमूल्य समय हमें दिया. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. धन्यवाद मैम, आपने अपना बहुमूल्य विचार हम लोग के साथ रखा. अब मैं अपने पेरेंट्स से विनम्र निवेदन करता हूं कि अगर आपके पास कोई सवाल, चाहे आप कुछ अपना व्यूज रखना चाहते हैं, आपका स्वागत है. जिनको अपना विचार रखना है, काइंडली आप अपने तरफ से हैंड रेज कर दीजिए, मैं यहाँ आपको अनम्यूट कर दूंगा. और जो भी इस पॉलिसी से संबंधित आपका प्रश्न होगा, हम लोग खुशी पूर्वक इस प्रश्न का जवाब देंगे. शायद आप लोगों ने हमारे कलीग्स के द्वारा बताए गए चारों चरण उसको भली भांति आपने समझा. इसी के साथ मैं इस मीटिंग को समाप्त करता हूं. धन्यवाद.